हेलो एवरीवन। आज यहाँ पे बात करेंगे जो भी एस्पिरेंट्स हैं कितने वर्ड्स वहाँ पर टाइपिंग में टाइप करेंगे सीआरपीएफ में और कितनी एरर्स होंगी तो वो अपनी स्पीड कैसे निकाल सकते हैं कि आपको इतने वर्ड्स वहाँ पर टाइप करने ही होंगे। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे सबसे पहले ले लेते हैं 400। अगर किसी ने 400 वर्ड्स टाइप किए तो 400 का जो 5% होगा वो एरर्स आपके डिटेक्ट हो जाएंगी। जैसे कि 400 का अगर 5% निकाला जाए तो ये हो जाएंगे हमारे 20 वर्ड्स। मतलब कि आपके अगर 400 वर्ड्स आपने टाइप किए हैं तो इसमें से जो 20 वर्ड्स डिडक्ट होंगे तो बचेगा 380। तो आपके 380 वर्ड्स जो होंगे वो बचेंगे गलती के बाद। अगर किसी बच्चे ने 400 शब्द टाइप किए और 20 उसकी गलतियां हो गई तो ये जो गलतियां होंगी 5% ये एरर उसकी माफ़ होंगी और बचेंगे जो सही शब्द वो कितने बचेंगे 380। तो यहाँ से अगर किसी ने विद एक्यूरेसी किया तो 380 करें वर्ड्स उसके बिल्कुल सही हैं और टाइम जो होगा वो आपका 10 मिनट्स होगा। तो आपकी जो स्पीड निकलेगी वो निकलेगी 38 वर्ड पर मिनट। तो इतनी 400 शब्दों की 20 गलतियाँ होने पर 38 स्पीड निकल आएगी। इसी तरीके से अगर आपकी और भी स्पीड निकालनी है, मैं एक और उदाहरण देके समझा देती हूँ जिससे आप समझ सको कि अगर किसी ने मान लो 370 वर्ड टाइप किए और उसकी 5% गलतियाँ हो रही हैं तो उसका जो होगा 5% जो गलतियाँ होंगी उसमें उसके 18.5 जो होंगे वर्ड वो गलत होंगे। मतलब 5% गलतियाँ अलाउड हैं जिसमें से आपका कोई लॉस नहीं होगा। अगर आपने ज़्यादा 350 से ज़्यादा अबव वर्ड टाइप किए हो 5% एरर हो रही तो भी आपकी 35 स्पीड निकल आएगी। लेकिन अगर यहाँ पे 370 में आपने 18.5 अगर आपके माइनस हो गए तो आपके बचेंगे 351। आपके यहाँ पे लगभग जो वर्ड्स बचेंगे वो बचेंगे 351.5। ये आपके वर्ड्स बचेंगे। अगर 370 में 18.5 माइनस कर दोगे तो आपके इतने वर्ड्स बचेंगे। जब आपके इतने वर्ड्स बचेंगे मतलब कि यहाँ पर आपके जो 370 में इतनी गलतियाँ होने के बाद आपके 351.5 बचेंगे। तो आपको जो यहाँ टाइम मिलेगा टाइपिंग के लिए वो 10 मिनट्स बचेगा आपका। तो यहाँ से लगभग आपकी 35 स्पीड निकल आएगी 5% अगर आपने एरर करी है तो। लेकिन अगर किसी एस्पिरेंट की 5% से ज़्यादा गलतियाँ हो जाएंगी तो एक गलती का 10 वर्ड कटेगा। मतलब एक मिस्टेक का आपको 10 जो आपने सही टाइप किए होंगे उसका 10 वर्ड और गलत हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर 400 शब्द की 5% गलतियाँ करी तो 20 निकली गलतियाँ तो आपकी 20 गलतियाँ माफ़ हो जाएंगी। 380 शब्द में आपकी 38 स्पीड निकल आएगी। लेकिन यहाँ पर अगर आपने 20% से ज़्यादा गलतियाँ कर दी, 20 शब्द से ज़्यादा गलतियाँ कर दी मतलब 5% से ज़्यादा गलतियाँ कर दी तो आपका एक गलती का आपका 10 सही शब्द और ज़्यादा गलत हो जाएगा। ये बात आपको याद रखनी। ये जो 370 वर्ड टाइप किए थे यहीं से समझ लेते हैं। जैसे कि अगर किसी ने 5% गलतियाँ करी तो उसकी मान लो 18 गलतियाँ हुई हैं 5% में। अगर वो 3 और गलतियाँ कर देता है तो उसके 3 और शब्द कट जाएंगे क्योंकि 3 गलती हैं। एक गलती का 10 वर्ड कट रहा है तो 3 गलती के कितने वर्ड कट जाएंगे उसके 30। तो मतलब कि अब ये जो उसके 351 शब्द सही हुए थे इससे 30 और क्या हो जाएंगे माइनस। तो बचेंगे कितने 32.30 ये इतने बचेंगे। मतलब कि 370 शब्द में 5% कटने के बाद उसके 351.5 शब्द बचे थे सही शब्द। तो यहाँ से उसकी 35 स्पीड निकल आती। लेकिन अगर उसने 5% से ज़्यादा एक्यूरेसी में और ज़्यादा उसके अंतर आ गया 5% से ज़्यादा अगर उसने गलती कर दी, मान लो 3 गलतियाँ और कर दी तो एक गलती का 10 शब्द है तो 3 गलती का 30 शब्द हो गया। तो जो उसका 351 उसका शब्द सही था उसमें 3 जब घटाओगे आप तो आपके बचेंगे 32। 321.5 बचेगा आपका। तो यहाँ से जब 321.5 बचेगा 321.5 बचेगा और आपके पास सिर्फ 10 मिनट स्पीड थी कि 10 मिनट टाइम था आपका। तो आपकी यहाँ से जो स्पीड निकलेगी वो निकल आएगी सिर्फ और सिर्फ 32 जो कि अनक्वालिफाइड हो जाएगा जो भी एस्पिरेंट्स है। तो इस तरीके से आप लोग अपनी स्पीड निकाल सकते हो। मैं एक और उदाहरण देके आपको बता देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर 400 में से 5% गलतियाँ निकालने के बाद 380 सही शब्द हुए थे। लेकिन अगर किसी ने 3 गलतियाँ और कर दी तो कितने बचेंगे उसके पास 335 शब्द बचेंगे। और फिर यहाँ से 300 मतलब कि अगर किसी भी एस्पिरेंट्स ने 400 शब्द टाइप किए हैं और उसकी 5% गलती होने के अलावा 3-4 गलतियाँ अगर और हो जाती हैं
तो यहाँ पर 3 गलतियाँ हुई तो उसके 30 शब्द कटेंगे, जिसमें से उसके बचेंगे 350। तो 350 अगर शब्द आप सही टाइप कर रहे हो विद एक्यूरेसी तो आपकी स्पीड 35 आ जाएगी। तो आपको ये मान के रखना है कि आपकी जो वर्ड लिमिट होनी चाहिए टाइप की वो 35 वर्ड विद एक्यूरेसी होनी चाहिए, तभी आप कर पाओगे। 350 आपकी वर्ड होने ही चाहिए टाइप करने पे। जब आप 350 वर्ड टाइप करोगे विद एक्यूरेसी तब आपकी 35 वर्ड पर मिनट स्पीड निकलेगी, क्योंकि यहाँ पर इंग्लिश में आपकी 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट मांगी गई है। तो आपकी यहाँ पर 350 वर्ड लिमिट होनी चाहिए टाइप करने की सीआरपीएफ में, तभी आपकी 35 स्पीड इंग्लिश में निकलेगी विद एक्यूरेसी। प्लीज़ और कोई क्वेरी तो आप पूछ सकते हो, बाकी टाइपिंग से रिलेटेड और भी वीडियोज़ मेरे चैनल पर देख सकते हो। प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे और भी फर्दर डिटेल्स आपको प्रोवाइड कर सकूँ। थैंक यू।